or bank loan or whatever loan, and then you have current liabilities. Current liabilities are all short term. So debtor ka creditor, bills receivable, bills payable, prepaid expense ka outstanding expense, income receivable ka income received in advance, cash bank ka bank overdraft, advance given ka advance taken, loan given ka loan. Is that clear? So these are all your current liabilities, short term liabilities payable within a span of 1 year. Current assets receivable within a span of 1 year. Now somebody asked another name for debtors. Sun lo. Kuch bhi aa sakta hai. Debtor ke char naam hai. Account receivable. Book debts. Book debts. Account receivable. Account receivable. Debtor to hai. Customers. Buyers. Customers, buyers, book debts, account receivable, not bills receivable. Account receivable. Account receivable are debtors. याद रहेगा कस्टमर्स बायर्स अकाउंट रिसीवेबल बुक डेट्स क्रेडिटर्स के तीन नाम है अकाउंट बायर का क्या है सेलर कस्टमर का क्या है सप्लायर अकाउंट रिसीवेबल का अकाउंट पेबल ओके तीन तीन कस्टमर का उसमें है शीट में दिया हुआ है कस्टमर के लिए सप्लायर ऑपोजिट है ना कस्टमर मीन्स डेटर सप्लायर मीन्स क्रेडिटर अकाउंट रिसीवेबल इज डेटर अकाउंट पेबल इज क्रेडिटर एंड बुक डेट्स आर डेटर बुक डेट्स का कोई नहीं है बायर बायर का सेलर बायर सेलर अकाउंट रिसीवेबल अकाउंट पेबल कस्टमर सप्लायर इज दैट क्लियर एडजस्टमेंट्स व्हाट आर द टू एफेक्ट्स ऑफ प्रोविडेंट प्रोविडेंट फंड पे आता हूं मैं What are the adjustments, two effects of closing stock, padapad? Trading credit and assets. Valued at cost or market price, whichever is less. Depreciation. Less from P&L debit and less from assets. Appreciation. P&L debit and add to assets. Prepaid expense. Less from expense by assets. Dada pay kar diya does not belong to this year. Outstanding expense. Add to expense and accrual system. Expense not paid but incurred belongs to this year. Add to expense and liability. Dena baki hai. Income receivable. Add to income and assets. Income received in advance. Less from income and liability. Barabar hai. Then four items are related to goods. Goods lost by fire. Lost by theft fire was of loss insured uninsured withdrawn या फिर distributed what are the two effects of goods distributed as samples advertisement debit advertisement and trading credit goods purchase में से कम करो gone out of the business so direct expense कम हुआ indirect expense बढ़ गया then you have goods lost by fire flood theft same thing P&L debit and trading credit goods lost by fire flood theft but insured Asset. Trading credit, P&L debit and assets. Trading credit which value? Full amount of goods. P&L debit? Loss amount. And insurance value is assets. Okay? जो asset और P&L है उसका total trading में जाएगा. Simple. उतना याद रखो. Okay? Account में अगर confusion है तो. Then we have goods withdrawn for personal use. Drawing. That's drawings. That's not an expense that goes to owner. So capital debit या current debit and trading credit side. Then we have adjustments related to your partner. Say, unrecorded purchase, unrecorded sales. What do you do? Unrecorded purchase add to creditors. Assume they are on credit. Whenever there is no info about a transaction, purchase, sale, assume it is on credit. Never assume it is cash transaction. Assume it is on credit. Whether it is asset, whether it is goods. If it is unrecorded, then. Unrecorded purchase, add to credit. Unrecorded sales, add to debtors. Unrecorded purchase returns. Less from creditors, less from purchase. Unrecorded sales returns. Less from sales, less from debtors. BR dishonored. Less from BR, add to debtors. BP dishonored. Less from BP, add to creditors. Interest on capital. Business pays it to partner. How many months you calculate interest on capital? Interest on drawing, 6 months, credit, capital debit, and 6 months. Nothing is given always for 6 months. Salary to partner, P&L debit, capital credit. Remember, commission to partner, P&L debit, capital credit. Remuneration वगैरह कुछ भी देना है same P&L debit, capital credit. Stock of stationery. Stationery assets. Now many times you have done, don't have any confusion. What is the stock? Closing stock. Closing stock means prepaid of current year. So less from stationery and assets. Okay. Opening stock bhi kiya abhi tumne NPO. That is add to stationery and assets of last year. Remember? So this is closing stock, less from stationery and assets of
current year. Then you have advertisement suspense. What is advertisement suspense? Right. Heavy advertisement. 2, 3, 4 years. What type of expense it is? Deferred revenue. Or bhi abhi tumne deferred revenue seekh liya hai. 2-3 aur expenses. Remember? What are other deferred revenue expenses? Companies mein seekha humne. Share issue, debenture issue expense, loss on issue of shares, discount on issue of shares and debentures. Ye sab kidhar jata hai? Deferred revenue. Sab assets. Miscellaneous expenditure ka head dekha tha na? ये सब डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है. कंपनी फॉर्मेशन के वक्त, कंपनी शुरू होते वक्त जो भी खर्चे हो रहे हैं ना, ऑल आर डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंसेस. इज दैट क्लियर? सो ऑल डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंसेस पार्ट ऑफ एसेट. देन वो राइट ऑफ का इफेक्ट क्या है, उसको कम करना है हर साल. उसका इफेक्ट क्या है? पीएनएल डेबिट एंड लेस फ्रॉम एसेट्स, लेस फ्रॉम एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस एंड पीएनएल डेबिट. इज दैट क्लियर? एफबीडी एनआरडीडी का बोल लो. And second effect, debtor is minus FBD minus NRDD. BD and ORDD will always appear in trial balance, recorded items. FBD and NRDD will go in your interest list. That's why two effects. By chance ORDD bada hai, so reverse the formula. Credit side PNL ka. By ORDD minus BD minus FBD minus NRDD. Remember that? Yes. और डेटर्स वाला इफेक्ट में कोई चेंज नहीं होगा, दैट रिमेंस सेम. डेटर्स पे पहले सब एडजस्टमेंट करना है कि एफबीडी एनआरडीडी का पहले इसका वाले अनरिकॉर्डेड सेल्स बीआर डिसऑनर्ड सब पहले, लास्ट में एफबीडी फिर एनआरडीडी. और अभी एक और आ रहा है डिस्काउंट अलाउड का फॉर्मूला. टू डिस्काउंट अलाउड प्लस एनआरएफडीडी माइनस ओआरएफडीडी बराबर है. एंड डेटर्स में से पहले लेस एफबीडी फिर लेस एनआरडीडी फिर लेस एनआरएफडीडी. लास्ट में यू सब्ट्रैक्ट डिस्काउंट रिजर्व. इज दैट क्लियर? डिस्काउंट रिजर्व का लास्ट इफेक्ट, क्योंकि पहले बैड डेटर्स गए, फिर डाउटफुल डेट्स गए, फिर गुड डेटर्स पे यू विल गिव डिस्काउंट. एनआरएफडीडी विल बी ऑलवेज एट दी एंड. सेम बट ऑपोजिट फॉर क्रेडिटर्स. सेम फॉर्मूला ऑन द ऑपोजिट साइड क्रेडिटर्स का. बाय डिस्काउंट रिसीव प्लस एनआरएफडीसी माइनस ओआरएफडीसी. सेकेंड इफेक्ट क्रेडिटर्स माइनस एनआरएफडीसी. प्लस माइनस सेम ही है, खाली साइड उल्टा हो गया. डेबिट का क्रेडिट हो गया, क्रेडिटर्स में से तो माइनस ही है, सेम ही. इज दिस क्लियर ऑल ऑफ यू? देन देयर आर सर्टेन आइटम्स व्हिच मे कम इन एडजस्टमेंट्स, व्हिच मे कम इन ट्रायल बैलेंस आल्सो, द सेम आइटम्स. आउटस्टैंडिंग प्रीपेड, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस. इफ इट इज इन एडजस्टमेंट यू हैव टू इफेक्ट्स, बट इफ इट इज इन ट्रायल बैलेंस देन इधर लायबिलिटीज. प्रीपेड एक्सपेंस इफ इट इज इन ट्रायल बैलेंस एसेट. इनकम रिसीवेबल एसेट. इनकम रिसीव्ड इन एडवांस. डेप्रिसिएशन इफ इट इज इन ट्रायल बैलेंस. अप्रिसिएशन इफ इट इज इन ट्रायल बैलेंस. एंड क्लोजिंग स्टॉक इफ इट इज इन ट्रायल बैलेंस. एसेट इफ इट इफ योर क्लोजिंग स्टॉक अपियर्स इन ट्रायल बैलेंस, इट इंडिकेट्स आइदर यू हैव प्रिपेयर्ड अ ट्रेडिंग अकाउंट और यू माइट हैव एडजस्टेड परचेजेस. याद है एडजस्टेड परचेजेस? What are adjusted purchases? Purchase, less returns, add opening stock, less closing stock, all changes have been done. So, final purchase amount is stocks adjust करने के बाद. तो stock हो चुका है purchase में adjust. तो उधर लिखने की जरूरत नहीं है, किधर डालना है सीधा asset. Is this clear? एडजस्टमेंट में किसी को डाउट? नो. ब्रेक. अभी लोगों के साथ बोल रहा था, खुद से बोला रहेगा तो वेल एंड गुड. थोड़ा भी डाउट है पढ़ लो, एक बार वो शीट पढ़ लो. प्रोफॉर्मा तो पढ़ना ही है, एडजस्टमेंट में डिफिकल्टी है, गो थ्रू द एडजस्टमेंट्स एक बार. फॉर्मेट शीट है ना सबके पास, स्टार्टिंग का पूरा रीड इट वंस. टेक द वेरी फर्स्ट सम, टेक अ पेंसिल, मार्क पास. ब्रेक बोला ना? नहीं नहीं बोला. वेरी फर्स्ट प्रॉब्लम. अच्छा हाँ, चार आइटम्स प्रोविडेंट फंड का सुन लो. प्रोविडेंट फंड का फोर आइटम्स. कॉन्ट्रीब्यूशन टू प्रोविडेंट फंड किधर जाएगा? कॉन्ट्रीब्यूशन टू प्रोविडेंट फंड पीएनएल डेबिट. रिमेम्बर, थोड़ा थोड़ा पैसा हम डाल रहे हैं फंड में. व्हाट इज प्रोविडेंट फंड? लाइक आउटस्टैंडिंग सैलरी देना, वो शॉर्ट टर्म है या लॉन्ग टर्म है, बट बुड्ढा रिटायर होगा तभी देना, बाकी है. सो प्रोविडेंट फंड विल गो टू लायबिलिटी. फॉर बिजनेस इट्स अ लायबिलिटी, पैसा देना बाकी है. कॉन्ट्रीब्यूशन इज एक्सपेंस, सो पीएनएल डेबिट जस्ट लाइक सैलरी. वेर यू विल पुट प्रोविडेंट फंड? इन्वेस्टमेंट एसेट्स. जस्ट लाइक नॉर्मल इन्वेस्टमेंट, वी हैव इन्वेस्टेड दैट मनी. बिजनेस ने किया है इन्वेस्ट, बट पैसे आएंगे तब देंगे एम्प्लॉय. तो लायबिलिटी में फंड है, उसका जो एसेट में कैश था वो हमने इन्वेस्ट कर दिया. सो जैसे कैश वॉज एन एसेट, इन्वेस्टमेंट आर एसेट, वैसे पीएफ इन्वेस्टमेंट आर ऑल्सो एसेट.
उस पे जो इंटरेस्ट मिलता है ना इन्वेस्टमेंट पे, इट इज कॉल्ड एज इंटरेस्ट ऑन प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट. इंटरेस्ट ऑन प्रोविडेंट फंड इन्वेस्टमेंट व्हाट इट इज इट अ इनकम और अ लायबिलिटी? इट्स अ लायबिलिटी. नॉर्मल इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट इज इनकम फॉर द बिजनेस, बट इंटरेस्ट ऑन पीएफ इन्वेस्टमेंट इज अ लायबिलिटी. हमारा नहीं है, एम्प्लॉय को देना बाकी. तो फॉर बिजनेस इट्स इज अ लायबिलिटी. तो पीएफ में एड भी कर सकते हो, अलग से भी दिखा सकते हो, लेकिन दिखाना कहां पे, तो लायबिलिटी. Is this part clear? Yeah. Hello. Yeah. Last, मेरे को एक और चीज बोल दो. Year ended और period ended याद है? Yeah. Year ended और period ended. Didn't exist. Year is of how many months? Yeah. And period is you have to tell you how you calculate. Beginning of your financial year to the date of expense. Beginning of your financial year to the date of expense. Is that clear? So year ended is always of how many months? 12 months. Period ended beginning of financial year to the date of expense. फिर second part is same. अपने year के ऊपर जितना महीना extra pay किया that is prepaid. The minus करो cross multiply get the answer. Year end period remember. उसमें से सुनो मेरा बात. 99% 0.99% you will be having year end. You will be having year end. Exam में आज तक period एक बार ही 10 साल में आया. तो आने का चांसेस ही नहीं है. क्या मिलेगा? ईयर एंडेड, दैट्स इट. ईयर एंडेड, इज दिस क्लियर? 12 महीना क्रॉस मल्टीप्लाई गेट द आंसर. पीरियड एंडेड आया, दो बार चेक करना. एंड परसेंटेज वाला एंड एडजस्टमेंट क्लियर है? कैलकुलेट चेक एंड डेट दिया तो उतना महीना, नहीं दिया तो 12 महीना. कंपेयर इट एंड देन इफेक्ट दे दो. अच्छा, हाउ डू यू रिकॉग्नाइज वेदर इट इज हिडन और नॉर्मल एडजस्टमेंट? परसेंटेज साइन में परसेंटेज साइन के साथ मंथ्स दिया है, नंबर ऑफ मंथ्स दिया है तो इट इज नॉर्मल. डेट नहीं, नंबर ऑफ मंथ्स दिया है ना तो इट इज नॉर्मल. 3 months आउटस्टैंडिंग, 6 months आउटस्टैंडिंग, तो इट इज नॉर्मल. और मंथ्स नहीं दिया है तो इट बिकम्स हिडन. इज दिस क्लियर? फर्स्ट सम, कम ऑन. Take the very first problem. Take your pencil, mark fast. ध्यान से करना. अभी एक एक सम परफेक्टली आना चाहिए. एवरीथिंग, पोस्टिंग प्लस एडजस्टमेंट्स. परचेजेस बोलो. क्रेडिट डेबिट. रिटर्न्स कौन सा है? लेस फ्रॉम सेल्स. परचेज रिटर्न है, सेल्स रिटर्न. सेल्स रिटर्न लेस फ्रॉम सेल्स. डेबिट वाला है सेल्स रिटर्न, क्रेडिट वाला है परचेज रिटर्न. अकाउंट रिसीवेबल है डेटर, एसेट, ड्रॉइंग्स ऑफ ए बी सी डी. कैपिटल है ना सी डी. ओपनिंग स्टॉक, ट्रेडिंग डेबिट. अनप्रोडक्टिव वेजेस, याद है ये प्रोडक्टिव है तो ट्रेडिंग. फ्रेट, ट्रेडिंग डेबिट. वेजेस एंड सैलरीज, ट्रेडिंग डेबिट. इम्पोर्ट ड्यूटी, ट्रेडिंग डेबिट. क्लियरिंग चार्जेस, ट्रेडिंग डेबिट. रिजर्व फॉर डिस्काउंट ऑन क्रेडिटर्स, वेरी गुड. ओ आर एफ डी सी किधर जाएगा? पीएनएल डेबिट इन द फॉर्म. व्हाट हैपेंड त्रिशा? PNL credit, sorry. PNL credit in the formula. What happened? बोलो. अच्छा, टेस्ट पेपर. रुको ना, टेस्ट के बाद. टेस्ट के बाद. PNL credit in the formula. What is the formula? Buy discount received plus NRFDC minus warranty. Leasehold premises are assets. Bills receivable is assets. Cash is assets. Bad debts is P&L debit formula. Publicity is P&L debit. Commission is P&L debit. Discount is P&L debit. Say ये discount कौन सा? Allow. P&L debit. Allow. Debit वाला है, credit वाला? Debit वाला क्योंकि debit दिया है. डेबिट में दिया है ना. डेबिट में क्या होता है? एक्सपेंस और एसेट. क्रेडिट में इनकम और लायबिलिटी. अरे डिस्काउंट अलाउड क्या है? एक्सपेंस. डिस्काउंट रिसीव्ड इज इनकम. डेबिट में दिया तो अलाउड है एक्सपेंस. क्रेडिट में दिया तो रिसीव्ड, सो इट इज इनकम. सेल्स टीसी. रिटर्न्स कौन सा है? लेस फ्रॉम परचेज. परचेज रिटर्न. अकाउंट पेबल आर क्रेडिटर्स, लायबिलिटी.
Current credit. CC. Reserve for discount on debtors kya hai? ORFDD. PN and debit mein formula. What is the formula? To discount allow plus NIFDD minus ORFDD. Bank overdraft. Liability, bills payable, liability, commission, aniket, PNL credit, discount, PNL credit, CC, or reserve, नीचे reserve दिया है, ORDD, PNL credit, liability, reserves है ऊपर, liability, general reserve, revenue reserve, accumulated profit it is. मतलब ये रिजर्व कैपिटल में भी जाएगा एक सेकंड ना रिजर्व मतलब ये जनरल रिजर्व कैपिटल रिजर्व होता है ना अपना कैपिटल पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट होता है बोलो डिस्ट्रीब्यूट करना है कि नहीं करना है क्यों नहीं करना है क्यों नहीं करना है बोलो अभी है ना सुनो ये सब प्रॉब्लम आता है क्योंकि सब स्टार्टिंग में हमने फाइनल अकाउंट किया था ना तभी एडमिशन रिटायरमेंट डेथ नहीं हुआ था उसमें हर बार हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं इवन इन डिसोल्यूशन भी डिस्ट्रीब्यूट इसमें नहीं तो गलती से भी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट मत कर देना क्योंकि यहाँ पे तो बिजनेस कंटिन्यू हो रहा है एडमिशन में क्या था नया पार्टनर आ रहा था ना उनमें मीटिंग द चेंजेस इसलिए पुराना पार्टनर पुराना प्रॉफिट लेके गया रिटायरमेंट डेथ में भी वही हुआ डिसोल्यूशन में भी वही हुआ बंद हो रहा है बिजनेस देखिए क्या इधर तो कंटिन्यू हो रहा है विल यू डिस्ट्रीब्यूट योर यू टेल मी नाउ नहीं अलग से लायबिलिटी में दिखाना बिलो योर कैपिटल इज दिस क्लियर डू नॉट डिस्ट्रीब्यूट रिजर्व्स एंड सरप्लस किधर जाएंगे लायबिलिटी सेम इज द थिंग फॉर अक्यूमुलेटेड लॉस वो भी डिस्ट्रीब्यूट करना है कि नहीं वो भी किधर जाएगा एसेट्स इज दिस क्लियर ड्रॉ फर्स्ट फॉर्मेट याद है हाउ मेनी साइड्स आर यू सपोज टू टेक एडजस्टमेंट सर क्लोजिंग स्टॉक 12,000 ट्रेडिंग क्रेडिट एंड एसेट्स बिल्स रिसीवेबल ऑफ 2,000 डिसऑर्डर्स फ्रॉम बीआर एट टू डेटर्स वेरी गुड लेस फ्रॉम बीआर एट टू डेटर्स आउटस्टैंडिंग सैलरी एट टू सैलरी एंड लाइब्रेरी कमीशन रिसीव्ड इन एडवांस माइनस एंड लेस फ्रॉम कमीशन एंड लाइब्रेरी लाइब्रेरी बराबर है अनरिकॉर्डेड परचेज एड टू परचेज एड टू क्रेडिट अनरिकॉर्डेड सेल्स एड टू डेटर्स फर्दर बैड डेट्स एंड आरडीडी एफबीडी लेस फ्रॉम डेटर्स एंड पीएनएल डेबिट दोनों रिजर्व फॉर डिस्काउंट ऑन डेटर्स दैट इज व्हाट एनआरएफडी डी किसी BNL debit in the formula. Reserve for discount on creditors is what? NRFD C. PNL credit in the formula. Less from debtor and creditor. Abhi ye dekh lo. Sale includes sale of leasehold premises worth 2000 on 1489. Right off 1/8 of leasehold premises. Less from sales. Padho wapas padho. Sales include sale of leasehold premises worth 2000 on 1489. Less from sales. Sale of premises tha. Galti se sales mein dala. Goods ke sales. Kya karna hai? Less from sales. And less from leasehold premises. Ki add. Less. Premises becha na. To gaya. To less. समझा दोनों में से लेस गुड्स का सेल नहीं है इसलिए वहां से लेस और प्रीमाइसिस बेचा तो प्रीमाइसिस कम हो रहा है तो लेस फ्रॉम प्रीमाइसिस इज इट क्लियर तो लेस फ्रॉम सेल्स एंड लेस फ्रॉम प्रीमाइसिस दैट इज द इफेक्ट नाउ सी द डेट व्हेन आर वी सेलिंग इट 1489 योर एंड्स ऑन 31st March 19 सो इट मीन्स इट इज द फर्स्ट डे सो व्हाट वाज द वैल्यू ऑफ प्रीमाइसिस 10,000 उसमें से 2000 पहले ही दिन पे बिक गया तो बचा कितना 8 डेप्रिसिएशन किस पे करना है 8,000 जो 1/8 ऑफ लीज़ ऑफ प्रीमाइसेस राइट ऑफ करना है 1/8 ऑफ व्हाट 8,000 रुपीस इज डेप्रिसिएशन रिटर्न ऑफ डेप्रिसिएशन इज 1 एंड द सेम अंडरस्टूड और नो ऑल ऑफ यू सो लेस फ्रॉम प्रीमाइसेस एंड पीएनएल डेबिट वो डेप्रिसिएशन है समझा
और ये लेस फ्रॉम सेल्स एंड लेस फ्रॉम प्रीमाइसेस. पहले लेस करना है कि डेप्रिशिएट करना है, तो पहले हमेशा लेस. डेप्रिशिएशन ऑलवेज एट द एंड. यू रिमेम्बर? यस वी रिमेम्बर. नाउ एनी डाउट्स? नो डाउट. पक्का? अगर यही सेल 1489 के जगह 31 मार्च 90 को हुआ होता तो लास्ट डे, तो माइनस तो करना ही है, बट डेप्रिसिएशन कितने पे करना है? 8000 पे या 10000 पे? 10000. पक्का? समझा? क्यों? Why? You know, you got it. Last date. So you have used the premises for full year. Is this clear? Subtract उसी में से होएगा, but full year depreciation के बाद. Now dots दे दो. Bills receivable dishonored. तो BR one dot. Bills receivable. Debtors पे एक साथ ही कर लो. दो. काफी है. पांच dots sir. डेटर्स 5 डॉट्स. अकाउंट रिसीवेबल दिख रहा है? वही डेटर्स है, अभी अभी बोला था ना. 5 डॉट्स ऑन डेटर्स. यू नो व्हाई 5 डॉट्स? वी आर डिसऑनर्ड अनरिकॉर्डेड सेल्स. अनरिकॉर्डेड सेल्स, वी आर डिसऑनर्ड एफबीडी, एनआरडीडी, एनआरएफडीडी. 5 डॉट्स ऑन डेटर्स. किया? आउटस्टैंडिंग सैलरी 1 डॉट सैलरी पे. वेजेस एंड सैलरी दिख रहा है? उसी पे. कमीशन रिसीव्ड इन एडवांस है तो कमीशन क्रेडिट वाले पे डॉट. अनरिकॉर्डेड परचेज है तो क्रेडिटर्स पे है ना 2 डॉट करना. अकाउंट पेबल दिख रहा है? हाँ दिख रहा है. 2 डॉट्स, 1 फॉर परचेज, 1 फॉर एनआरएफडी. डोंट टॉक. लास्ट बेंच. डोंट टॉक. प्रीमाइसेस पे 2 डॉट. सेल भी है, डेप्री भी है. सेल्स पे 1 डॉट. बस देख लो वापस. 5 डॉट्स ऑन डेटर्स, 1 ऑन वेजेस एंड सैलरीज, कृषा 1 ऑन परचेज, 2 ऑन लीजोल्ड प्रीमाइसेस, बिल्स रिसीवेबल 1 डॉट, सेल्स 1 डॉट, अकाउंट पेबल 2 डॉट, कमीशन 1 डॉट, परचेजेस पे भी 1 डॉट. अनरिकॉर्डेड परचेज पहला ही पे, सबसे फर्स्ट टाइम परचेज. बिना डॉट्स कमीशन बोला. Purchases, account receivable, wages, leasehold premises, BR, sales, account payable and commission. फटाफट ड्रॉ कर. साथ में करते जाओ. ऑलवेज डू द सम ऑन 3 साइड्स. ओके 3 साइड्स यू टेक. 1 फॉर ट्रेडिंग, 1 फॉर पीएनएफ, देन कैपिटल करंट एंड बैलेंस शीट. कैपिटल करंट के लिए भी अलग साइड लिया तो चलेगा. 4 साइड्स लिया तो भी चलेगा, बट 3 साइड लेना. ओके एंड जो भी नोट्स वगैरह है ट्रेडिंग के नीचे बना लो, या बैलेंस शीट के नीचे जगह उधर कर लो, पीएनएल के नीचे. ट्रेडिंग अकाउंट फॉर द ईयर एंडेड. लास्ट बेंच क्या उनका बैलेंस शीट एज ऑन. ओके सम आइटम्स यू राइट एंड कीप इन एडवांस. ओपनिंग स्टॉक टू परचेज लेस रिटर्न.
बाय सेल्स लेस रिटर्न. सुनो अभी, नेक्स्ट टाइम साइलेंस साइलेंस. त्रिशा नो डोंट टॉक नाउ, विल बी आउट प्लीज. 15,000 परचेज इज वेरी फर्स्ट पॉइंट. परचेज इज 35,000. गो टू परचेज इज ट्रेडिंग डेबिट इनर कॉलम, देयर इज अ डॉट अनरिकॉर्डेड परचेज दिख रहा है 2,000. सो ऐड टू परचेज 2,000. डॉट वाला इफेक्ट इमीडिएटली, सेकेंड इफेक्ट एट द एंड. रिटर्न्स, विच रिटर्न्स आर दिस? सो इट इज सेल्स रिटर्न्स. ओके, डेबिट वाला इज सेल्स रिटर्न्स, क्रेडिट वाला इज परचेज रिटर्न. सो लेस फ्रॉम सेल्स. अकाउंट रिसीवेबल आर डेटर्स, एकदम ध्यान से देखना. अकाउंट रिसीवेबल देर आर 5 डॉट्स. ओके, डेटर का वैल्यू इज 40,000. सबसे पहला क्या करना है? 5 डॉट्स है. अनरिकॉर्डेड परचेजेस आर 500. अनरिकॉर्डेड परचेज इज 500. अकाउंट रिसीवेबल में देर आर 5 डॉट्स. एफबीडी, एनआरडीडी, एनआरएफडीडी, अनरिकॉर्डेड सेल्स है, बीआर डिसऑनर. पहला क्या करना है? तो बीआर डिसऑनर एंड अनरिकॉर्डेड सेल्स खत्म करो, वो कोई भी ऑर्डर में करो चलेगा. बट लास्ट में एफबीडी, फिर एनआरडीडी, फिर एनआरएफडीडी, इन 3 आइटम्स को लास्ट में रखना. ठीक है, सो पहले बीआर डिसऑनर क्या करना है? एड और लेस. बीआर डिसऑनर इज एड, लेस फ्रॉम बीआर एंड एड टू डेटर्स. बीआर डिसऑनर वॉज 2,000, तो ये हुआ 42,000. फिर एड अनरिकॉर्डेड सेल्स, अनरिकॉर्डेड सेल्स, एड टू सेल्स, एड टू डेटर्स. अनरिकॉर्डेड सेल्स वेर 1,000, ये हुआ 43. लेस एफबीडी, एफबीडी कितना है? तो 3,000, यू गेट 40,000. देन लेस एनआरडीडी, NRDD is 5% of 40,000, which is 2,000. You get 38,000. Less NRFDD, 2%, which is 760. And this is 37,240. ध्यान से देख लो डेटर्स, 5 डॉट्स आर देर. ओके, फर्स्ट टू एडजस्टमेंट इन एनी ऑर्डर doesn't matter. बट थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ एडजस्टमेंट मस्ट बी इन द सेम ऑर्डर. पहले एफपीडी, फिर एनआरडीडी और फिर एनआरएफडी. ऑल ऑफ यू क्लियर विद 5 डॉट्स? राइट, फास्ट साथ में करते जाओ. नेक्स्ट, ड्रॉइंग्स ऑफ ए बी विल गो टू कैपिटल डेबिट. टू ड्रॉइंग्स, दिस इज 1,000 ईच. ओपनिंग स्टॉक 15,000, ट्रेडिंग डेबिट फर्स्ट आइटम ऑन टॉप. अनप्रोडक्टिव वेजेस दैट इज पीएनएल डेबिट. लीव 1 लाइन जस्ट इन केस यू हैव ग्रॉस लॉस, फिर कैंसलेशन होएगा, नहीं तो 1 लाइन छोड़ के लिखना. टू अनप्रोडक्टिव वेजेस 2,500. फ्रेट, फ्रेट पे कोई डॉट नहीं है. फ्रेट इज हाउ मच? 1,000 रुपीज. आउटर कॉलम wages and salaries, there is a dot. What is the dot on wages and salaries? If you check, salary. It is outstanding salary. So kya karna hai? To add outstanding salary current year ka kitna hai? 500 rupees. This is 2,500. Import duty, that's trading debit, 1,000 rupees. Clearing charges, I trading debit, that's 500. Reserve for discount on creditors, ध्यान से देखना बोर्ड पे. Reserve for discount on creditors, तो पूरा formula लिख लेना discount received का. एक लाइन छोड़ के लिखना. What is it? So buy discount received plus NRFDC minus ORFDC. जो ऊपर दिया है ना trial balance में, वो कौन सा reserve है? NRFDC है कि ORF? ओ ORFDC, old reserve, बराबर है, तो उसको माइनस कर दो यहां से. लीज होल्ड प्रीमाइसेस, दे आर एसेट्स. लीज होल्ड प्रीमाइस, उस पर भी 2 डॉट है, हमने लास्ट एडजस्टमेंट अभी देखा. लीज होल्ड प्रीमाइसेस 10,000. व्हाट आर द 2 डॉट्स और लीज होल्ड प्रीमाइसेस? वन इज सेल एंड अनदर वन इज डेप्रिसिएशन. तो पहले क्या करने का? तो सेल प्लस करना है कि माइनस?
sale is minus less sale of premises 1489. कितने का प्रीमाइस बेचा हमने 2000 का, तो बच गया कितने का, तो 8000 का, बराबर है। और यूज कितना किया पूरा साल तुमने, 8000 की 10000, 8000, तो डेप्रिसिएशन भी कितने पे होएगा 8000 पे, तो 1/8 रिटर्न ऑफ दैट्स 1000, सो आउटर कॉलम 7000, डेप्रिसिएशन ही है, रिटर्न ऑफ खाली टर्म दिया है उसके लिए, रिटर्न ऑफ लो। लीजेस आर जनरली रिटर्न ऑफ, इनटैंजिबल एसेट्स आर रिटर्न ऑफ, टैंजिबल एसेट्स आर डेप्रिसिएशन। ओके, देन बिल्स रिसीवेबल इज एसेट बट देर इज अ डॉट ऑन इट। व्हाट इज अ डॉट ऑन बिल्स रिसीवेबल? बिल्स रिसीवेबल वॉज 4000 लेस बी आर डिसऑनर, बराबर ना, बी आर कितना था, डिसऑनर वॉज 2000, सो 4 - 2, 2 बी आर डिसऑनर था, हटा दो बी आर में से, एड टू लेटर्स, ओके, एक्सेप्टेड टू बी आर काइंड। कैश इज एसेट 26400, नो डॉट। बैड डेट्स विल गो टू पी एन एल डेबिट इन द फॉर्मूला, टू बी डी प्लस एफ बी डी प्लस एनआरडीडी माइनस ओ आर डी, टू बी डी इट इज 3000। बाकी आइटम भी है अवेलेबल, अभी लिखना है तो लिख सकते हो, एफ बी डी इज 3000, एनआरडीडी इज 2000, ओ आर डी डी अभी आएगा आगे, है कि नहीं आएगा, ओ आर डी डी आएगी, ओ आर डी डी आएगी, सामने ले लो। ओके, नेक्स्ट इज पब्लिसिटी, इज देयर एनी डॉट? नो डॉट, सो आउटर कॉलम पब्लिसिटी इट इज 2000। कमीशन दो था, उस पे डॉट किस वाले पे किया है, डेबिट वाले पे कि क्रेडिट वाले पे? क्रेडिट वाले पे, रिसीव्ड इन एडवांस था, डेबिट वाले पे कोई डॉट नहीं है, तो वैसे का वैसा आ जाएगा, टू कमीशन आउटर कॉलम 1000, स्टोरी ओवर। डिस्काउंट अलाउड है ना, और रिजर्व है ऊपर, डिस्काउंट अलाउड का भी पूरा फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, टू डिस्काउंट अलाउड प्लस एन आर एफ डी डी माइनस ओ आर एफ डी डी। डिस्काउंट अलाउड इज 2000, एन आर एफ डी डी मालूम है अपने को 760, ओ आर एफ डी डी बाद में आएंगे तभी लिख देंगे। डिस्काउंट भी हो गया, सेल्स पे आ जाओ, सेल्स पे देर इज अ डॉट, तो इनर कॉलम पे डालना सेल्स 80000, व्हाट वाज अ डॉट, अनरिकॉर्डेड था, बराबर ना, अनरिकॉर्डेड सेल्स क्या करते हो तो एड, कितना था अनरिकॉर्डेड सेल्स 1000। रिटर्न्स, दीज आर परचेज रिटर्न्स।